खुद रसूल करीम ने फरमाया है। हुजूर फरमाते हैं मैं अपनी माँ का वो ख्वाब हूँ जो मेरी पैदाइश के वक्त उन्होंने देखा था और शाम के महल्लात रोशन हो गए। हुजूर फरमाने लगे मैं जनाब ईसा की बिशारत हूँ और मैं जनाब इब्राहीम की दुआ हूँ। मैं दुआ हूँ, जनाब इब्राहीम की दुआ बन के आया हूँ हजरत खलीलुल्लाह। मैं वो हूँ जिनके लिए जनाब खलील ने दुआ रब्बना वब्अस फीहिम रसूला। हमारे उस्ताद फरमाया करते थे काबा बना के जनाब इब्राहीम का ये दुआ करना माना क्या है? मालिक मैंने बना दिया है, इसे आबाद करने वाला रसूल भी अता फरमा।